हाँ तो दे दा उठाते ही इतने भीड़ होंगे तरीके से तार भी पकड़ के तार पकड़ रखा तो नीचे दब जाएगा पैर मार गिर जाता मैं पट्टी तुम कराओगे पट्टी पूरी कराऊंगा सीधा घूमो चाहो तार इस तरफ है इसके। हाँ ये है ना बाजार भी खत्म कर अपना आप चल रहे हो